गाइस तो देखिए मैक्सो महाराज को हमने बंद दिया है। खा रहे हो क्या? देखिए खा नहीं रहे हैं, ठीक है। अभी मैं ये पीस उठा के, ये देखो पहले ही समझ गया। ये ब्राउनी बाहर सामने बैठा है, सदे के दोनों मुंह में भर लिया, समझ गया मैं उसको देने जा रहा हूँ। बाहर दोस्त, ये देखिए दोनों दोनों भरे ले रहा। अब नहीं देगा गाइस, पूरा भर लिया, समझ गया कि मैं ब्राउनी को दे दूंगा। ब्राउनी वो देखो वहाँ बैठा है, ये मोटू भी सामने बैठा है। चलो खा लो, अच्छा भूख कर, पूछ लो।